So first up, we'll talk about badminton today, and we have these amazing athletes with us. We have Palvisha Bashir, a women national champion at UK for 7 years. Where are you, Palvisha? Come up to the stage. A round of applause for Palvisha. Unke saath Manu Shahzad, who is now the number one national champion of Pakistan. Manu, you come along with Palvisha. And unke saath hai ji Sayed Ali Mehdi, jo men national champion hai of Pakistan. Come over to the stage, everybody. Come, hi, sit. Hi, Manur, how are you? Come, have a sit. Assalamu alaikum, kaise hain aap? Theek hai? So, Palvisha, starting with you, huh? 7 years, you were number one. How did you do that? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm really grateful. I'm feeling honored to be here, and thank you so much to the Shamsi clan for honoring me at this prestigious event. And it's really good to be here. And jahan tak aapka sawal hai ki how I managed and everything, alhamdulillah, it was mere ammi abbu ki duaein mere saath hain, and definitely my dedication, my hard work is there. So, jiski wajah se main back-to-back titles jeetti rahi. And apart from that, I'm the only female to bag a bronze medal in the South Asian Games. So I feel really honored with all these credentials jo ke hai mere paas. And I plan to achieve more for Pakistan and inshallah bring more laurels. And just to know, just for you all to know, that Palvisha Olympics maybe Pakistan ko represent karna chahti. So that's next, that's, right? That's definitely my dream. Then and why inshallah, not? Aap logo ki duaein agar hai, to inshallah I will be. And just coming to Manu, who's up. Manu, first tell me. You're not, this is not your full-time job, so you don't study at the same time, right? First of all, my name is Mahur, not Manur. Okay, sorry. Yes, and I graduated from Institute of Business Administration back in 2018. And now due to the COVID situation, I've joined my father's office and I'm doing training at night. Okay. So I'm managing both job and with the sports. And you have so many, you have so much to do. You have women's single championship jeeti, then the Asian Games and Commonwealth Games. Kaise tha, competition? Because when you're in Pakistan, you know that you're good here. But when you're international level, pe jaate ho, you see a lot of competition. And you see people who are so much good at what you do. So what is the feeling, just being in an international arena and playing with the best? बहुत मुश्किल होता है जैसे कि मैंने ताइजू जिंग जो वर्ल्ड नंबर वन है उनके साथ भी मैच खेला हुआ है एशियन गेम्स 2018 में तो जब मेरा उनके साथ मैच था तो मेरी जो जितने भी पाकिस्तानी टीममेट्स थे उन्होंने काफ़ी डराया था कि उसके तो हाथ में इतना डिसेप्शन है उसे एक पॉइंट स्कोर करना भी बहुत मुश्किल है तो मुझे तो ये था कि मेरी कोशिश होगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करूँ और मैं काफ़ी डर के खेल रही थी लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इतना अच्छा परफॉर्म किया जो मेरे हमारे पाकिस्तान फेडरेशन के जो सेक्रेटरी है मिस्टर वाजिद अली उन्होंने भी उस मैच के बाद मेरी काफ़ी तारीफ़ की और उसके बाद फिर मैंने साइना नेहवाल हैं जो कि फॉर्मर वर्ल्ड चैम्पियन भी रह चुकी हैं उनके साथ भी मेरा मैच आया तो उनके साथ भी मैंने अच्छा परफॉर्म किया लेकिन ये है कि यहाँ पे तो हम नंबर वन होते हैं लेकिन फिर बाहर के टॉप के एथलीट्स के साथ खेलना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वहाँ पर जो उनका इन्वायरमेंट होता है वो एक बिल्कुल डिफरेंट होता है वहाँ के कोर्ट्स की हाइट बड़ी होती है वहाँ को शटल कंट्रोल करना सबकी एक डिफरेंट टेक्निक होती है टीम्स इतनी बड़ी होती हैं साथ क्या क्या नहीं होता यू नो उनके साथ तो डिफरेंट उनके अलग फिजियो होते हैं कोचेज होते हैं कितने टीम में कितने लोग होते हैं हमारे साथ तो मुश्किल से एक कोच होता है चले कोई बात नहीं उसके बावजूद फिर भी गेटिंग विनिंग दैट्स एन अचीवमेंट्स ऑन इट सो कंग्रेचुलेशंस एंड गुड लक हम लोग अब बात करेंगे सईद अली मेहदी से भी जो बैडमिंटन चैंपियन है सबसे इंटरेस्टिंग बात आपकी ये कि आपने 12 साल स्ट्रगल किया राइट वो स्ट्रगल कैसा था आई कैन इमेजिन एट वन पॉइंट आपको लग रहा होगा यार मैं क्यों कर रहा हूँ व्हाट डू आई गेट फ्रॉम दिस व्हाई डोंट आई क्विट बट यू डिडंट बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मेरा नाम सैयद अली मेहदी है मैं इंटरनेशनल बैडमिंटन प्लेयर हूँ और नेशनल बैडमिंटन चैम्पियन भी हूँ पाकिस्तान का और पाकिस्तान की हिस्ट्री का मैं पहला लड़का हूँ सिंध का जिसने सिंगल्स की कैटेगरीज की सारी नेशनल चैम्पियनशिप जीती हैं अंडर 16, अंडर 17, अंडर 18, अंडर 19 और मेंस भी अब जो मैं हूँ इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स के लिए तैयारी कर रहा हूँ ये माहूर और पलवशा मेरी प्रैक्टिस पार्टनर्स भी हैं और हम लोग एक दूसरे के स्टूडेंट्स भी कह सकते हैं तो हम लोग अब साथ तैयारी कर रहे हैं ताकि इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स के लिए
अच्छा परफॉर्म कर सकें और अपनी वर्ल्ड रैंकिंग इम्प्रूव करना चाह रहे हैं हम तीनों, ताकि हम मैक्सिमम इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में पार्टिसिपेट करें ताकि हमारी वर्ल्ड रैंकिंग इम्प्रूव हो और हम ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर सकें। वेरी गुड। अच्छा मुझे पहले ये तो बताएं, अभी तो आप दोनों दोस्त बनी हुए हैं मगर आप दोनों आपस में खेलते भी हैं, सो इज इट अ कॉम्पिटिशन एंड राइवलरी बिटवीन यू टू? नो, डिप्लोमैटिक जवाब नहीं चलेगा। नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ऑनेस्ट जवाब दूंगी। सी इनसाइड भी बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा, आई एम श्योर माहूर से भी यही पूछते हैं, इनसाइड द कोर्ट यू नो व्हेन यू व्हेन वी आर प्लेइंग अगेंस्ट ईच अदर, तो आई डोंट थिंक कि कोई दोस्ती होती है, इट्स ऑलवेज कि भाई मैंने इसको अगले को हराना है। सो आउटसाइड द कोर्ट वी आर वेरी गुड फ्रेंड्स, वी आर इनफैक्ट टूअर पार्टनर्स इज वेल, वी हैव टूअर्ड अफ्रीका में हम लोगों ने, युगांडा और कीनिया में हम लोगों ने गोल्ड ब्रॉन्ज मेडल और सिल्वर मेडल एक साथ हासिल किया है। और हम लोगों की, मैं समझती हूँ कि जो डबल्स की जो पार्टनरशिप है, इट्स एवर ग्लोइंग अल्हम्दुलिल्लाह, एंड वी वन मैनी लॉरल्स, एंड बाई द ग्रेस ऑफ ऑल माइटी वी आर 146 इन द वर्ल्ड, सो इन डबल्स, एंड जहाँ तक सिंगल्स है मेरी 211 रैंकिंग है, सो आई रियली होप दैट यू नो मैं इसको इम्प्रूव कर सकूँ, बट डेफिनेटली दिस राइवलरी जो भी है, इट्स वेरी हेल्दी है, इट्स अ हेल्दी राइवलरी, एंड आउटसाइड द कोर्ट वी आर रियली गुड फ्रेंड्स, एंड आई एम रियली प्राउड ऑफ दैट। अच्छा, और यू नो आई वॉन्ट टू आस्क यू, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि बैडमिंटन, यू नो स्पेशली पाकिस्तान में परसेप्शन है कि लॉन का गेम है, और लड़कियाँ जो हाउस वाइफ्स होती हैं उनको कुछ करने के तो वो बैडमिंटन खेल, बट दैट्स नॉट ट्रू, बैडमिंटन इज सच अ कम्पेटिटिव गेम, इज सो टफ, तो I want you to tell everyone that it's not that easy कि आपने बस अपने घर के बाहर नेट लगाया और अब शुरू हो गए। बैडमिंटन इज़ अ वर्ल्ड सेकेंड फेमस स्पोर्ट आफ्टर फुटबॉल, तो काफ़ी टफ है, एंड इट्स अ वेरी फिजिकल डिमांडिंग स्पोर्ट, टेक्निकल तो है ही, साथ में आपको फिटनेस लेवल भी बहुत ज़्यादा मांगता है बैडमिंटन, अगर आपके पास हैंड है और आपकी आपके पास स्टेमिना नहीं है, फिटनेस नहीं है, तो आप बैडमिंटन में अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकते, तो लोगों का यही परसेप्शन है ये एक लड़कियों का गेम है और लड़कों का तो गेम है ही नहीं, तो बिल्कुल गलत बात है कि उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, और अभी भी देखें तो सुबह शाम की ट्रेनिंग कर रही हूँ मैं, 6 to 7 आवर्स बैडमिंटन में दे रही हूँ, और इसके बावजूद मेरी रैंकिंग अभी वर्ल्ड में 133 है, तो वो जो टॉप के प्लेयर्स होंगे वो हमसे ज़्यादा एफर्ट्स करते हैं, और इसी तरह हमें भी एफर्ट्स करने हैं और ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है ताकि हम लोग वर्ल्ड के टॉप 10 प्लेयर्स में आ सकें। अच्छा, आपके मैं स्ट्रगल का जो पूछ रही थी, आपने गिव अप नहीं किया, आई रियली लाइक दैट अबाउट यू, एंड आई थिंक आप बहुत सारे जो एस्पायरिंग एथलीट्स हैं उनको भी ये बात बता सकते हैं कि आपने गिव अप नहीं किया, हालांकि स्ट्रगल किया, यू वेंट थ्रू अ बैड पैच, मगर यू डिडंट गिव अप। जी, मैं कंसिस्टेंसी से लगा रहा, अल्लाह पाक ने आहिस्ता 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 देर से दिया लेकिन दिया ज़रूर, इसलिए मैं सबको यही कहूँगा कि जो भी काम करें कंसिस्टेंसी से करते रहें, अल्लाह पाक दे के ज़रूर रहता है एक ना एक दिन, देर ज़रूर होती है लेकिन मिल के रहता है। एक बात और ऐड करना चाहूंगी इनके बारे में कि अली मेहदी का जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है ना, इट इज सुपर, आई कैन सी दैट। आप अगर इंजर्ड भी होगे ना, ही इज गोना बी लाइक मैं तो हरा दूंगा, मैं तो टॉप के वर्ल्ड के लेवल को भी, वर्ल्ड टॉप प्लेयर को भी मैं हरा सकता हूँ, इवन इफ ही इज इंजर्ड हिज मोरल इज सो हाई, एंड इनके साथ मतलब हम लोग जब मैं प्रैक्टिस करती हूँ तो आई फील सो गुड कि मेरा मोरल हाई हो जाता है, सो आई टोटली एग्री विद हिम द वे ही सेड, एंड यू नो लाइक टुडेज थीम इज ऑल अबाउट लाइक अचीविंग, एंड यू हैव द स्किल, यू ऑल हैव द स्किल, अब बात आई है ट्रांसफर करने की, तो सो इम्पॉर्टेंट, मैं आप लोग तीनों से पूछूं कि आप लोग अब कैसे प्लान करते हो, लोग हम सबको एक टाइम पे रिटायर होकर मूव ऑन करना होता है, एंड यू हैव टू गिव बैक टू द सोसाइटी, सो आप लोगों का क्या प्लान है, बिकॉज आई एम श्योर जब आपने बैडमिंटन शुरू किया था कोई सपोर्ट सिस्टम नहीं होता होगा, अभी तो फिर भी थोड़ा सा बेहतर है जी, अभी देखें अब हम जो अब माशाल्लाह से तीनों ही नेशनल चैंपियन हैं, डिफरेंट कैटेगरीज़ के भी हैं, सिंगल्स के भी हैं, डबल्स के भी हैं, अब मैं अपनी बात करूंगा कि मैं पिछले 7 to 8 ईयर्स से इन दोनों को भी खिला रहा हूं, और दूसरे कई स्टूडेंट्स हैं मेरे जिनको मैं नेशनल कोचिंग सेंटर में कोचिंग करता हूं, क्रिक क्लब में जाके कोचिंग करता हूं, फिजिकल कॉलेज है वहां पे ट्रेनिंग कराता हूं, तो मैं तो अपना जो बैडमिंटन है, जो भी मुझे नॉलेज है बैडमिंटन की, वो मैं ट्रांसफ़र कर रहा हूं, और उसी से माशाल्लाह से मैंने क्रिक क्लब से ही 3 to 4 नेशनल चैंपियंस बनाए, जूनियर्स में भी सीनियर्स में भी। And you? Do you also plan to get into coaching maybe? बिल्कुल, जब मैं लास्ट ईयर, मुझे लगता है कि मेरे पास इंटरनेशनल ट्रेनिंग का काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, क्योंकि लास्ट ईयर पूरे पाकिस्तान में से उन्होंने मुझे सेलेक्ट किया था डेनमार्क में ट्रेनिंग के लिए, तो वहाँ पे जाके मैंने वहाँ की उनका ट्रेनिंग का देखा था सिस्टम, उसके बाद फिर मलेशिया में भी जाके मैंने 2-3 वीक्स की ट्रेनिंग की है, तो मेरा यही है कि मैंने जितनी भी बाहर से जो नॉलेज गेन किया और उनकी जो ट्रेनिंग्स देखी हैं, मैं यहाँ पे पाकिस्तान में एक इंटरनेशनल लेवल की एकेडमी खेलूं, और जितना मैंने जो नॉलेज गेन किया वो मैं आगे यहाँ की जो यूथ है उसमें ट्रांसफ़र करूं, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे टैलेंट है लेकिन हमारे पास वो फैसिलिटीज़ नहीं है, कोचेस नहीं है, कोच नहीं है, तो मेरी यही कोशिश होगी कि जब मैं अपनी बैडमिंटन के करियर से फारिग हो जाऊँ, तो फिर मैं उसके बाद जो हमारी यूथ है
उनको ये फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करूँ, अच्छी कोचिंग कोर्स अच्छी कोचिंग दूँ, और जितने भी फिटनेस लेवल के जो जितनी भी नॉलेज जो मैंने गेन किया वो सारी उन पर ट्रांसफर करूँ. एंड यू पल्लविशा आफ्टर रेनिंग क्वीन फॉर 7 years एंड इट्स नाउ टाइम टू गिव बैक, तो आप कुछ सोच रही हैं? वेरी ऑनेस्ट विद यू, मेरा पूरा जितनी भी एक जर्नी एक करियर का मेरा रहा है, आई हैव फेस्ड मैनी हर्डल्स, और मैं ये कभी भी नहीं चाहूँगी कि कोई और प्लेयर ऐसे हर्डल्स का शिकार हो. मुझे जो प्रॉब्लम्स आई थी वो अभी भी हैं, जिसकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा टूर्नामेंट्स छोड़ने पड़ रहे थे, दैट इज़ लैक ऑफ स्पॉन्सर्स. और ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है अपार्ट फ्रॉम क्रिकेट, यू नो क्रिकेट में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होती है, बहुत ज़्यादा फंडिंग्स आती हैं. मेरा एक बकेट लिस्ट में डेफिनेटली एक मेरा अरमान है, एक मेरा ड्रीम है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स खेलूँ, और उसके बाद येस आई वॉन्ट टू हैव एन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड इंटरनेशनल लेवल अकेडमी इन पाकिस्तान, एंड आई वॉन्ट टू ट्रेन द यंगस्टर्स, द यूथ जो हमारा है, मैं उनको ट्रेन करना चाहती हूँ अपनी नॉलेज, बिकॉज आई थिंक आई हैव सो मच टू टेल माई जूनियर प्लेयर्स, माई द अपकमिंग प्लेयर्स, बिकॉज मेरे जर्नी को ही सीख के डेफिनेटली वो बहुत कुछ सीख पाएंगे, दैट्स वॉट आई फील. बट एक बहुत बड़ा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं सुनहरे बाग नहीं दिखा सकती कि मुझे अकेडमी खोलनी है, मुझे इंटरनेशनल टॉप लेवल कोचेज भी मंगवाने हैं मैंने, बिकॉज वो जो एक बेसिक प्रॉब्लम है ऑफ स्पॉन्सर्स, दैट इज़ लैकिंग इन पाकिस्तान. अगर वो हल हो जाता है, अगर हमारे पास इन्वेस्टमेंट आ जाती है, प्लेयर्स को वो प्लेटफॉर्म मिल जाता है, तो डेफिनेटली मैं ये ड्रीम अपना पूरा करना चाहूँगी आफ्टर द ओलंपिक्स. वो वाओ, सो कंग्रेचुलेशंस टू ऑल यू गाइस, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, टॉकिंग टू अस, सो इम्पॉर्टेंट है. बाकी एथलीट्स को भी आप लोग स्ट्रॉन्ग मैसेज, कीप गोइंग. एंड ओलंपिक्स का क्या सीन है अब तो ये बताएं, सब कुछ छोड़ें? अभी तो फिलहाल बहुत सारे टूर्नामेंट्स जो हैं वो कैंसिल हो चुके हैं ड्यू टू कोविड. सो आई रियली होप दैट यू नो वी थ्री डेफिनेटली विन मोर लॉरल्स एंड अचीव एन इंटरनेशनल रैंकिंग, जिससे हम लोग इंटरनेशनल जिससे हम लोग ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई कर सकें, और डेफिनेटली पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकें. अगर हम साल में 10-15 टूर्नामेंट्स खेलते हैं तो हमारी वर्ल्ड रैंकिंग इम्प्रूव होती है. तो अब ओलंपिक में एक रूल है कि टॉप 70 में या टॉप 80 में अगर आप आते हैं वर्ल्ड रैंकिंग में, तो आप ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर सकते हैं. उसके लिए पल्लवशा ने बहुत अच्छी बात कही कि हमें स्पॉन्सर्स की बहुत ज़रूरत है, सिर्फ बैडमिंटन को नहीं और दूसरे गेम्स को भी, ताकि उन्हें स्पॉन्सर करें, ताकि वो मैक्सिमम इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में पार्टिसिपेट कर सकें और वो अपनी वर्ल्ड रैंकिंग को इम्प्रूव करें और ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करें. पाकिस्तान की हिस्ट्री में अभी तक किसी बैडमिंटन प्लेयर ने ओलंपिक में क्वालिफाई नहीं किया. बट यू वन ऑफ यू कुड एंड एक्चुअली यू ऑल थ्री कैन राइट. 10-15 टूर्नामेंट्स अगर हम खेलेंगे तो लाजमी हम लोग क्वालिफाई कर सकते हैं. अच्छा, यू वर सेइंग समथिंग. यस, आई वाज सेइंग कि मैंने लास्ट ईयर 10 टूर्नामेंट्स खेले और उसके बाद मेरी अभी जो वर्ल्ड में रैंकिंग है 133 है. सो आई एम वेरी क्लोज टू क्वालिफाइंग फॉर ओलंपिक्स इफ आई मेक इन दी टॉप 100 प्लेयर्स ऑफ दी वर्ल्ड. तो मतलब ये थोड़ा सा और मार्जिन है, और अगर मैं और मेहनत करूँ और टूर्नामेंट्स खेलूँ, सो आई कुड बी द फर्स्ट वन फ्रॉम पाकिस्तान टू क्वालिफाई फॉर ओलंपिक्स इन बैडमिंटन. एंड यू नो इट्स सच अ गुड प्लेटफॉर्म टुडे, अगर कोई यू नो लॉट ऑफ स्पॉन्सर्स हियर टुडे. So I'm sure your message went across, you know, आप लोगों के पास aspiring champions हैं जो ओलंपिक्स में रिप्रेजेंट कर सकते हैं. लेडीज एंड जेंटलमैन, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस. प्लीज टेक अ सीट एंड एंजॉय ऑल दिस कॉन्वर्जेशन. अगर हैव अ राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर ऑल दीज अमेजिंग बैडमिंटन चैम्पियंस. थैंक यू. थैंक यू सो मच. थैंक यू.